सिर्फ 5 मिनट में अगर आपको टेस्टी चटपटा क्रंची खाने का मन कर रहा है ना, तब तो आप इसे ही बनाइए। 1 कप मूंगफली में 4 बड़े चम्मच बेसन, 4 बड़े चम्मच चावल का आटा, आधा छोटा चम्मच नमक, 1 छोटा चम्मच गरम मसाला, 1 बड़ा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, 1/4 छोटा चम्मच हल्दी और 1 बड़ा चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट। फिर मैंने हाथों से ही इसे अच्छी तरह से मिला लिया है और इसमें डाल दिया है 2 से 3 बड़े चम्मच पानी। फिर पानी डालकर हम इसे दोबारा अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद हम इसे